ये देखो ये कैसे चल रही है, ये तो घूमे जा रही है। अरे इसके अंदर तो लाइट्स भी जल रही है, ये देखो। वाह कितनी सुंदर गाड़ी है ये। गुड मॉर्निंग बच्चों, ये देखो कितने सारे खिलौने हैं हमारे पास में। वाह अरे ये क्या है, ये तो ट्रैक्टर है। ट्रैक्टर के ऊपर कौन बैठा है, ये देखो प्यारा सा बेबी बैठा है इसके ऊपर। बेबी क्या करने वाला है, चलाने वाला है ट्रैक्टर को। रेड कलर का ट्रैक्टर, वाह चला जा खेतों में। बेबी चला गया खेत में। अरे ये तो पुलिस वाला है, पुलिस वाला व्हाइट कलर में। वाह बाइक के ऊपर बैठा है, कितनी सुंदर बाइक है ये देखो। वाह अरे एक और ट्रैक्टर, ये भी रेड कलर में। इसके ऊपर कौन बैठा है, वाह छोटा सा बेबी बैठा है इसके ऊपर। तो ये भी चला खेतों में काम करने। वाह अरे यहाँ पे क्या है, ये तो मॉन्स्टर ट्रक। वाह कितना सुंदर है ये कैसे चलेगा, ये देखते हैं। वाह यहाँ पे क्या है, अरे डोरेमोन क्या कर रहा है ट्रैक्टर के ऊपर। वाह कितना सुंदर है ये। ग्रीन कलर के ट्रैक्टर के ऊपर बैठा है डोरेमोन। डोरेमोन कहाँ जा रहे हो, डोरेमोन बोल रहा है कि वो तो खेतों में काम करने के लिए जा रहा है, बाय बाय। अरे यहाँ पे तो ऑरेंज कलर की गाड़ी है, ये क्या करने वाली है। अरे ये क्या हो गया इसको, ये देखो। वाह अरे ये तो ट्रांसफार्मर है, ये देखो बंद होगी, ये फिर से खुलेगी। अरे ये देखो, वाह कितनी बढ़िया गाड़ी है। बच्चों जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लो। वाह अरे ये चलती कैसी है, ये देखते हैं। यहाँ पे तो व्हाइट कलर की इतनी बड़ी गाड़ी है, ये देखो KUV 500 है ये कैसे चलेगी, ये चली गई। वाह यहाँ पे क्या है, अरे यहाँ पे तो एक और गाड़ी है, बड़ी सारी गाड़ी है। इसके ऊपर क्या है, बच्चे आपको बाय बाय बोल रहे हैं। ये तो स्कूल बस है, जल्दी से जल्दी बच्चों इसमें चढ़ जाओ और स्कूल चले जाओ। ये जा रहे हैं अब स्कूल की ओर। वाह ये डक यहाँ पे क्या कर रही है डॉगी के पास, अरे भाग जाओ यहाँ से, डॉगी खा जाएगा। वाह कितनी सुंदर और प्यारी है ये तो। अरे डॉगी भी उसके पीछे पीछे भाग रहा है, डक के पीछे भाग रहा है, बचा लो उसको। वाह डक तो भाग गई यहाँ से। अब क्या, डॉगी तो बैठा है चुप करके। यहाँ से क्या आ रहा है, अरे डंपर ट्रक आ गया और डॉगी को इसके अंदर बिठा के ले गया। वाह इतना बड़ा डंपर ट्रक और डॉगी को बिठा लिया इसके अंदर। ब्लू कलर का डंपर ट्रक, ये देखो। अरे लेके चला गया वो तो डॉगी को। यहाँ पे क्या है, अरे ये तो ब्लू कलर की पुलिस की कार है, ये कैसे चलेगी। अरे ये तो चल नहीं रही है, अरे इसका बटन होगा कोई। यहाँ पे देखो इसका बटन है, हम इसको ऑन करते हैं और चलाते हैं, कैसे चलने वाली है ये तो। ये देखो ये कैसे चल रही है, ये तो घूमे जा रही है। अरे इसके अंदर तो लाइट्स भी जल रही है, ये देखो। वाह कितनी सुंदर गाड़ी है ये।